क्या वीडियो बना रहे हैं क्या कर रहा है? वीडियो मत बनाना। कर क्या रहे भाई तू? यार भाई वीडियो मत बना यार, कुछ तो बोल। तेरे को बात साफ सुन गया क्या? अजीब पागल बंदा है, पता नहीं क्या हो गया इसको। अरे कुछ तो बोल, मुंह तो खोल। पता नहीं है मेरा मन क्यों तुम चाहे मेरा दोस्तों। अरे अंदर है। हेलो दादा गोरी गोरी करती लाई गई रे, करती बुलाए गई रे, कौन परेशान है वो राधा गोरी
तो फाइनली गाइस 24 आवर्स चैलेंज कंप्लीट हो चुका है, स्पीक चैलेंज कंप्लीट हो चुका है। और गाइस इस 24 घंटे में ना मेरे दोस्तों ने मुझे काफ़ी कुछ कहा है यार। उन्होंने मुझे पागल साबित कर दिया, कुछ ने मुझे मेंटल साबित कर दिया और घर वालों ने पता नहीं क्या क्या बोला मुझे। और गाइस ये बार कमेंट करके बता देना ये वीडियो आपको कैसी लगी और गाइस क्या आप ये चैलेंज करना चाहोगे। तो गाइस एक बार ट्राई करके देखना, चैलेंज काफ़ी अच्छा है। अगर आप किसी से एक दिन बात नहीं करोगे तो तुम्हारे दोस्तों को रिएक्शन देख कर तुम खुद हैरान हो जाओगे, यार ये मेरे दोस्त ऐसे भी कर सकते हैं कि हाँ गाइस मेरे साथ मेरे दोस्तों ने ऐसा ही किया है। मैंने कल उनसे बात नहीं की तो वो मुझसे काफ़ी नाराज़ हो चुके हैं और ना जाने मेरे मुंह पे उन्होंने पता नहीं क्या क्या बोल दिया है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो यार प्लीज़ वीडियो पे एक प्यारा सा कमेंट कर देना और एक प्यारा सा लाइक कर देना और साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो गाइस जय हिंद जय भारत, तुम्हारा भाई मिलता है अगली नेक्स्ट वीडियो में।